भाई खुरम डूबने की हालत में आउला मुझे आखी में बढ़ गया है खड्डे के। गाइस हम लोग दाना लेने आए हैं और पानी आप देख सकते हैं कितना यहाँ पे खड़ा है। ठीक है, ये देखें भाई खुरम भी गिरने लगे थे गटर के अंदर, तो वो बच गए हैं। वो गंदे पानी जिस तो आज ही पैर